नमस्कार दोस्तों, अगर आपकी टूटी हुई घर पे पानी नहीं आ रहा है और आप परेशान हो चुके हो तो हम कैसे उसको चेक कर सकते हैं। देख रहे हो पानी बिल्कुल ही प्रेशर कम है। तो हमने क्या चेक करना है इस बार वीडियो में हम आपको बताएंगे। जो हमारा ये एयर पाइप लगा होता है जिसको बंदर बार बार तोड़ देते हैं, उसको हम चेक कर सकते हैं। देख रहे हो किसी ने इस पर जो प्लम्बर ने इस पर कैप लगा दिया है और पाइप हटा दिया है। हमने दोबारा लगाने के बाद में ये आपको पानी चेक करा रहे हैं। अब हमारा पानी से भी टूटियों में चल रहा है। देख रहे हो प्रेशर कितना बढ़ गया पहले से।